मेरा नाम अनीता है। मैं पहले हल्द्वानी रहती थी। तो 2017 से मुझे थोड़ा कान बजने लगा और इसके चक्कर से आने लगे। फिर मैं दिल्ली आई तो दिखाया मैंने, इलाज विलाज कराया, लेकिन कोई इसका सॉल्यूशन ही नहीं निकला। फिर धीरे धीरे करके मेरे को ये कान की आवाज़ आदत हो गई थी उससे। टिनेटस से फिर मेरा चक्कर आने जैसे होते थे मेरे को। तो फिर उसके बाद कुछ साल तो मुझे आदत ही होगी। फिर इस साल फरवरी मार्च से थोड़ा मेरे को दिक्कत होने लगी, थोड़ा वो कान ज़्यादा आवाज़ सुनाई देने लगी और फिर चक्कर आने लगे। फिर किसी ने मुझे न्यूरो एक्विप्रेशर के बारे में बताया। फिर मैं यहाँ दिखाने आई तो इससे यहाँ मैंने इलाज कराया तो मुझे काफ़ी धीरे धीरे करके काफ़ी बेटर फील होने लग गया। अब तो 2-3 महीने हो गए यहाँ इलाज करते करते। पहले से काफ़ी बेटर, धीरे धीरे करके तबीयत ठीक हो रही मेरी। पहले तो जैसे ऊंचाई में भी मुझे ऐसा लगता था कि जैसे मैं हवा में चल रही हूँ, कहीं मॉल वॉल जाऊँ तो, या मैं ऊपर रहती थी टॉप फ्लोर में, तो वहाँ भी मुझे अजीब सा होने लग जाता था जैसे हवा में हूँ करके ना, और चक्कर जैसा आने लग जाता था। अब जब से मैंने ट्रीटमेंट यहाँ कराई तब से काफ़ी बेटर हो रहा है, धीरे धीरे करके अब चक्कर भी कम होने लगे। और जो टिनेटस और वर्टिगो का जो भी परेशानी थी अब धीरे धीरे करके कम हो रही है। कभी किसी दिन थोड़ा लगता है, कभी हल्का फुल्का चक्कर जैसा लगता है, या कभी सर भारी सा लगता है, लेकिन पहले से तो काफ़ी बेटर हो गया धीरे धीरे करके। तो अब कोई परेशानी नहीं है। जब से यहाँ डॉक्टर भारद्वाज के यहाँ मैंने दिखाया तब से तो काफ़ी आराम हो गया मुझे। और मैं और लोगों को भी मैं चाहूँगी कि और लोग भी यहाँ आएँ और अपना इलाज कराएं। काफ़ी आराम मिलेगा उनको, जैसे मुझे आराम मिला तो उनको भी आराम मिलेगा। From diagnosis to treatment, complete ENT care under one roof at MedFirst ENT Center. Book now your appointment.